दोस्तों आज हम करने वाले हैं मी पावर बैंक 2 जो 10,000 mAh का है उसकी अनबॉक्सिंग। इस वीडियो को अपन तक देखते रहिए ताकि आपको इसके बारे में सारी बातें पता चल सके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं गीकी चैनल को। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो मी पावर बैंक है ये जो है वो आपको पड़ेगा 1199 रुपीज में फ्लिपकार्ट पर, जो कि मैंने मंगाया है। ये भी कुछ ही दिन पहले लॉन्च हुआ है। अब दोस्तों इसके बारे में बात करते हैं। इसके बॉक्स पर आप देख सकते हैं जैसा कि इस पे दिया हुआ है कुछ स्पेसिफिकेशंस। 2 वे क्विक चार्ज है, लिथियम पॉलीमर की बैटरी है, एल्यूमिनियम एलॉय और CNC एच से बना हुआ है। iPad मिनी को ये 1.5 टाइम्स फुल चार्ज कर सकता है, iPhone 6 को ये 3.7 टाइम्स फुल चार्ज कर सकता है और मी 5 को ये 2.4 टाइम्स फुल चार्ज कर सकता है। दोस्तों ऐसा ना सोचिए कि और किसी फोन को चार्ज नहीं कर सकता, ये सारे फोन्स को चार्ज कर सकता है, लेकिन वो एग्जाम्पल के तौर पे दिया हुआ है। पीछे कुछ कॉशन दिया हुआ है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, डू नॉट लोड और ट्रांसपोर्ट लिखा होगा, पैकेज इफ डैमेज। तो ये अगर डैमेज होगा तो इसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए नहीं है, ये थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। अब दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है ओवर पैक, क्यों लिखा हुआ है पता नहीं। अब दोस्तों हम इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग और इसको हम खोलते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या चीजें दी हुई हैं। बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स और इसमें से हम निकालते हैं अपने पावर बैंक को। दोस्तों ये जो पावर बैंक है वो ब्लैक कलर का है, जैसा कि आप देख सकते हैं। दिखने में काफी सुंदर लगा मुझे फ्लिपकार्ट पे। मैं बहुत दिनों से ढूंढ रहा था एक पावर बैंक अपने लिए, क्योंकि ये बहुत ही हैंडी होता है और बहुत ही यूजफुल होता है आप लोगों के लिए। अगर आप की बैटरी बहुत जल्दी खत्म हो जाती है फोन की और आप फोन को बहुत ज्यादा यूज करने वालों में से हैं, तो आपको पावर बैंक रखना बहुत जरूरी होता है। तो आप इसको अपने पास रख सकते हैं। अच्छी सी मी की ब्रांडिंग दी हुई है यहाँ पे, ब्लैक कलर का पावर बैंक है ये। नीचे आप इसके बारे में डिटेल्स देख सकते हैं। तो नीचे की तरफ लिखा हुआ है 10,000 mAh बैटरी, मी पावर बैंक 2, 5 वोल्ट 2 एम्प्स का क्विक चार्ज सपोर्ट देता है, 5.1 और 2.4 एम्प्स का ये आउटपुट देता है, 15 वॉट का मैक्सिमम आउटपुट है इसका। अब दोस्तों चलिए देखते हैं इसके दूसरी तरफ ये जो सील है इसको हम निकालेंगे। इसमें कि आप देख सकते हैं एक दिया हुआ है USB टाइप A पोर्ट, एक है माइक्रो USB और यहाँ पे दिया हुआ है बटन। इस USB A टाइप पोर्ट से आप चार्ज करेंगे अपने फोन को। एक ही पोर्ट इसमें दिया हुआ है, तो आप एक बार में केवल एक ही फोन को चार्ज कर सकते हैं। तो ये एक थोड़ा ड्रॉबैक है मी में, इन्होंने सिर्फ एक ही दिया हुआ है, इनको एक से ज्यादा देना चाहिए था। लेकिन चलिए जैसा है बढ़िया है। 1200 रुपये इसका दाम है, थोड़ा ओवर प्राइस मैं इसको मानता हूँ, क्योंकि 1200 रुपये थोड़ा ज्यादा है, 200-300 रुपये कम होना चाहिए था। लेकिन जो इसका मी पावर बैंक 1 है वो आता है लगभग 1000 रुपये में, और ये मी पावर बैंक 2 है, इन्होंने इसमें 6700 mAh का आउटपुट क्लेम किया है। तो आप अपने फोन को 2 से 3 बार चार्ज कर सकते हैं। मेरा एक फोन 3000 mAh की बैटरी का है और एक फोन है 2800 mAh की, तो मैं तो अपना फोन कम से कम 2.5 बार चार्ज कर सकता हूँ इससे। अब दोस्तों इसको रख देते हैं साइड में और अब देखते हैं इस बॉक्स में क्या है। इस बॉक्स में है दोस्तों एक पेपर मेरे को मिला है, तो ये थोड़ा पेपर वर्क है, आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से इसकी कोई जरूरत तो है नहीं। अब दोस्तों देखते हैं इस बॉक्स में और क्या दिया हुआ है। तो इस बॉक्स में दोस्तों आपको मिलेगा एक जो है वायर। हाँ दोस्तों ये वायर है जिससे कि आप चार्ज करेंगे अपना पावर बैंक और इससे आप अपने फोन को भी चार्ज कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको एक और बात बता दूं, ये जो है वो फास्ट चार्ज को सपोर्ट करता है। और मैं बार बार आपसे एक ही बात कह रहा हूँ, ये देखने में बहुत ही अच्छा है। पता नहीं ये कैमरे पे अच्छे से आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि मेरा जो कैमरा है वो Moto G5 का है, तो कैमरा तो डिसेंट है, लेकिन ये उतना जस्टिस कर नहीं पा रहा है इसके लुक पे। क्योंकि मैंने बहुत सारे पावर बैंक्स देखे हैं, लेकिन ये जो इसका ग्रीनी ब्लैक कलर है ये मुझे काफी अट्रैक्टिव लग रहा है और बहुत ही अच्छा कलर है ये। तो अगर दोस्तों अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक करके इसको आप ऑर्डर कर सकते हैं। ये आपको पड़ेगा 1199 रुपीज का। प्राइस जो है वो वेरी कर सकती है, ज्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, तो आप चेक कर सकते हैं कि आपको ये खरीदना है कि नहीं खरीदना है। अगर आपके ये बजट में है तो आप इसको जरूर लीजिए। इसके अंदर दोस्तों सिर्फ एक कमी ये है कि ये सिर्फ एक चार्जिंग पोर्ट देता है, जिससे कि आप सिर्फ एक बार में एक मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। क्योंकि मैंने इसके रिव्यूज पढ़े हैं, मैंने बाकियों के भी रिव्यूज पढ़े हैं, लेकिन कोई भी पावर बैंक के उतने अच्छे रिव्यूज नहीं हैं जितने अच्छे रिव्यूज मी को मिले हैं। फ्लिपकार्ट पे मैं रिव्यूज पढ़ा, मैंने बहुत सारे रिव्यूज पढ़े और मैंने इसको देखा। और दोस्तों अगर आप चाहेंगे तो मैं इसका एक फुल रिव्यू वीडियो आपके लिए बना करके बताऊंगा कि ये कैसा काम करता है, कैसा काम नहीं करता है, क्या फास्ट चार्ज वाकई में वर्क करता है नहीं करता है, कितनी बार ये फोन चार्ज करता है, कितनी बार नहीं करता है। दोस्तों ये था मी पावर बैंक 2 के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। अगर आपको मैंने कोई सवाल या सुझाव हो तो उसको कमेंट सेक्शन में जरूर डालिएगा। और दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस सबसे पहले मिलते रहें। धन्यवाद।